मुझे बुखार है। भैया सीधे सीधी सी बात है, शिकायत मिकायत कुछ भी नहीं, सीधी बात है, मुझे बुखार है। ठीक है, आई हैव फीवर, दिस इज वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, नो कंप्लेंट्स, इट्स जस्ट फीवर, आई हैव इट। عندي حمى, عندي I have حمى fever, عندي मुझे है, ये मेरे पास है, حمى बुखार। आपको कौन सी बीमारियां हैं? What disease do you have? شو الأمراض عندك؟ شو الأمراض عندك؟ In English, شو what? الأمراض, the diseases, it's plural, diseases عندك, do you have? उर्दू में शू मतलब क्या, الأمراض बीमारियां, عندك आपको हैं या आपके पास है। क्या आपके पास कंबल है? Do you have a blanket? सर्दी तो चली है, it's winter time, we all miss blankets. هل عندك بطانية؟ هل عندك بطانية؟ بطانية. هل do you عندك have بطانية blanket. उर्दू में हल क्या, عندك आपके पास है, बत्तानिया कंबल, मैं कांप रहा हूँ, I'm shivering. أنا أرتجف, أرتجف, أنا أرتجف. क्या मुझे लिहाफ मिल सकता है? लिहाफ मतलब रज़ाई. Can I get a quilt? Quilt is actually the other meaning of blanket, which is a smaller blanket, a lighter blanket. It's a quilt. ممكن أحصل لحاف. ممكن أحصل لحاف. In English, ممكن, can I, or will it be possible, أحصل, that I get لحاف, a quilt, a smaller blanket. उर्दू में मुमकिन, क्या ये मुमकिन होगा? अहसल, कि मुझे मिले, लिहाफ, रज़ाई, लिहाफ. तुम कांप रहे हो, you are shivering. أنت ترتجف. أنت ترتجف, ترتجف. أنت ترتجف. अब वो बीमारी से कांप रहा है या डर के मारे कांप रहा है, कांपने से वो कहता है. Let the person shiver from fear or from sickness, doesn't matter. They are the wordings of shivering. मौसम सर्द है, the weather is cold. الجو بارد. الجو بارد. الجو, the weather is بارد, cold. उर्दू में الجو मौसम बारिद, सर्दी है भाई, वो कांप रहा है. तीसरे बंदे की बात हो रही है. We are talking about the third person. He is shivering. هو يرتجف. هو يرتجف. हुआ يرتجف. मुझे ठंड लग रही है. I'm cold. I'm just cold. Feeling cold. أنا بردان. أنا بردان. أنا बरदान. हमें सर्दी लग रही है. हम अब मजमू की बात कर रहे हैं. We are feeling cold. Now we are using plural. नहन बरदानीन. नहन बरदानीन. नहनु बरदानीन. The other way also. إحنا बरदानीन. حنا बरदानीन. إحنا बरदानीन. दोपहर में धूप होता है. आप ये कहना चाह रहे हैं कि दोपहर में गर्मी होती है. It is sunny in the afternoon. الجو مشمس في الظهر. الجو مشمس في الظهر. In English, الجو, the weather is مشمس, is sunny. في الظهر. في الظهر, in the afternoon. उर्दू में الجو मौसम मशमस गर्म होता है. फिर ज़हर, ज़हर में दोपहर में.
मेरा ब्लड प्रेशर हाई है, ब्लड प्रेशर हाई है, माई ब्लड प्रेशर इज हाई. ضغط الدم عندي مرتفع. ضغط الدم يعني ضغط الدم عندي مرتفع. In English, ضغط الدم means blood pressure. عندي I have مرتفع high. उर्दू में ضغط الدم खून की रफ्तार, खून का प्रेशर यानी ब्लड प्रेशर. عندي जो मेरे पास है वो है मुर्तफ़ा आली, मतलब ऊंचा, ज़्यादा, हाई. ठीक है ना. अल्लाह न करे हाई हो. सलामत रहें, अच्छे रहें, अल्लाह हम सबको बीमारी से बचाए. लेकिन अगर हो गई तो हम ये अल्फाज से फ़ायदा उठा सकते हैं. मे अल्लाह forbid from us all the illness and sickness, but if you fall trapped to a sickness, these are the wordings we can use and benefit out of it. Till the next video, see you all. May you be in the peace. Allah Hafiz.